हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका अपना यूट्यूब चैनल पैकिंग पंच में आपका स्वागत है। मैं आज आप लोगों के रिक्वायरमेंट पे पैकिंग मशीन रिपेयर एंड मेंटेनेंस का वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं आप लोगों का जो भी रिक्वायरमेंट थी और पुरानी मशीन से लेकर न्यू इंस्टॉलेशन तक की उन सारी वीडियोस को मैं दिखाऊंगा और कैसे मेंटेनेंस होनी है और किस तरह करवानी है, मैं इसके बारे में आपको समझाऊंगा। ये ओल्ड मशीन एंड रिपेयर पैरामीटर सेटिंग और हाफ न्यूमेटिक फुल न्यूमेटिक कॉलर और ऑगर, ये सारे मशीन की रिपेयर हमारे यहाँ होती है। आप हमारे इस मोबाइल नंबर 8709246266 पर आप कॉल करके और ये सर्विस लेने के लिए आप बेफिक्र होकर इस नंबर पे कॉल करें। मैं आपकी सारी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। हमारे पास जो भी रिक्वायरमेंट आए आती है उसके बिहाफ पे मैं उसको डिसाइड करता हूँ कि क्या आपके रिक्वायरमेंट है और कौन सी स्पेयर पार्ट्स लगेगी या नहीं लगेगी। मैं सारे मशीन का फुल मेंटेनेंस आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही करता हूँ। अगर आपके मशीन में स्पेयर पार्ट्स की रिक्वायरमेंट है तो पहले ही आपको हमें बताना होगा कि स्पेयर पार्ट्स की रिक्वायरमेंट है सर। मैं साथ में लेकर ही मशीन में जो भी रिक्वायरमेंट है स्पेयर पार्ट्स की वो साथ में लेकर जाना पड़ता है। बाद में बताने से आपको फिर वो सर्विस नहीं मिल पाएगी। ये सर्विस जो हमारी है वो ओनली वैलिड है झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड उत्तर प्रदेश। आपकी जो भी पुरानी मशीन है, जो भी पड़ी हुई मशीनें हैं, आप उसको फिर से रीओपन करके उसकी मेंटेनेंस और फुल सर्विस करवा सकते हैं हमारे से। आपके पास अगर कोई न्यू मशीन भी पड़ी हुई है जो आप किसी से लिए हैं और वो अभी तक चली नहीं है, किसी वजह से वो पड़ी रह गई है, आप उस मशीन को अगर पूरी तरह से सेट या इंस्टॉलेशन करवाना चाहते हैं तो वो भी हमारे यहाँ हो जाएगी। एज़ पर रिक्वायरमेंट आपकी जितनी भी सॉल्यूशन है मैं एज अ वीडियो देखकर आपके सॉल्यूशन को सॉल्व कर दूंगा। हमारे यहाँ सारे सॉल्यूशन हैं अवेलेबल है ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। अगर किसी सेटिंग्स और पैरामीटर की रिक्वायरमेंट है, अगर ऑनलाइन हो सकती है तो कुछ नॉर्मल चार्जेस पे आप ऑनलाइन भी इस चीज़ को आप करवा सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी जानकार इस मशीन के बारे में जो जानता हो वो ऑनलाइन भी इस चीज़ को कर सकता है। लेकिन इस पैरामीटर को सेट करने के लिए पहले आपको कुछ चार्जेस पे करने होंगे। इसके बाद मैं एफएफएस मशीन के बारे में बताता हूँ। ये देखिए आपके पास ये एफएफएस मशीन है जो रोलर घूम रही है और जो आपका रैपर लगा हुआ है। मेनली आप लोगों का जो भी रिक्वायरमेंट अभी तक आया है वो पेपर से रिलेटेड आया है कि सर मैं जब चेंजिंग करता हूँ तो पेपर नहीं लगता है, पेपर सिकुड़ जाता है, जो भी पन्नी है वो हीटअप से हीट होकर कट नहीं रही है या फिर पेपर छोड़ दे रही है। सारे का सॉल्यूशन हमारे पास है। आप फील फ्री होकर हमारे इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं अगर आप बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तो आपकी सारी सॉल्यूशन को सॉल्व किया जाएगा। पेपर कैसे लगाते हैं, पेपर को कैसे लगाना चाहिए, ये सारा हमारे सर्विस इंजीनियर के थ्रू वहाँ जाकर अगर आप ऑफलाइन सर्विस लेते हैं तो सारे अच्छे तरीके से उसकी फुल मेंटेनेंस हम करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे बहुत पुरानी पुरानी मशीनें भी लोगों ने हमारे यहाँ से सर्विस करवाई है, लेकिन उसके चार्जेस मैं मशीन देखने के बाद ही डिसाइड करता हूँ। ये देखिए आपके पास है सर्विस वैलिड ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। उसके बाद सर्विस चार्जेस डिसाइडेड बाय योर मशीन कंडीशन एंड डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है कि आपका हमारे यहाँ से डिस्टेंस क्या है। ये है रैपर जो आपको रैपे पैकिंग होने के बाद कभी सिकुड़ जाता है, कभी क्रिंकल आ जाती है, कभी प्रॉपर ढंग से होता नहीं है। इन सारे मशीनों का सॉल्यूशन हमारे यहाँ पे है। आप पूरे फुल मशीन का मेंटेनेंस करवा सकते हैं। आप हम ये देखिए पुराने से पुराने मशीनें हैं, लेकिन जो भी मशीनें
होगी, वो अगर कंडीशन में चलने लायक होगी, आप मेरे को व्हाट्सएप नंबर पे वीडियोस, क्लिप्स एंड फोटोज सेंड करेंगे, तभी वो देखकर मैं डिसाइड करूँगा कि क्या चार्जेस लगेंगे। तब तक के लिए मेरे इस वीडियो पे आप बने रहिए और हमारे इस चैनल को लाइक्स एंड सब्सक्राइब जरूर करें। इसका नेक्स्ट वीडियो मैं न्यूमेटिक मशीन के लिए लेकर आऊँगा कि न्यूमेटिक मशीन में क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, और आप लोगों की जो भी वीडियोज़ आएगी मैं उन वीडियोज़ को भी शेयर करूँगा, जिससे आपको कुछ सीखने और देखने को मिलेगी। तब तक के लिए हमारे इस वीडियोज़ को आप देखते रहिए, और जो भी प्रॉब्लम हो फील फ्री होकर आप इस हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं 8709246266। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।